Is the screen visible to you? Yes, sir. What is written? Kya likha hai? Hello. Task sheet number 10, Python Excel. Kya likha hai? Task sheet number 10, Python. If else, okay. Sahil is giving the answer. Yes, sir. No, sir. I was not giving. You are? I was not giving the answer right now. Current, sir. Who was that? Next task sheet, in our previous task sheet, we have completed with data type. In that, we have seen about list, we have seen about tuples, we have seen about set, and we have seen about dictionaries. Now, in today's session, we are going to start with if else. Task number 10, the task sheet number 10, that is if else. In case if some voice problem is there, let me know. Yes? No, sir. Okay. I hope it is visible. Screen is visible. I am audible. So simultaneously, I will read out somewhere wherever it is required for explanation. I will do explanation, and we are going to implement side by side. At the end of this task sheet today, we are going to perform two small programs also, so that gradually you will be getting familiar with programs also. Yes. So let's start with this task sheet number 10. That is Python if else. Python conditions and if statements. Python supports the usual logical conditions from mathematics. Python conditions and if statements. Python supports the usual logical conditions from mathematics. कौन-कौन से logical conditions है? Equal का है क्या? That is a is equal to b. Not equal मतलब a is not equal to b. Less than a is less than b. Less than equal or equal to means a is less than equal to. Greater than means a is greater than. Greater than or equal to is a is greater than equal to b. These conditions can be used in several ways. Most commonly in if statements and loops. Just a second. So, equal means a is equal to b. Double equal to लगा रहे हम लोग logical में, not equal में इस type से लिखते हैं. Less than ऐसा है, less than equal to ऐसा है. This you all are familiar with. These conditions can be used in several ways, most commonly in if statements and loops. इसका मैं font बड़ा कर लेता हूँ, तो आपको अच्छे से दिखेगा. I'll do one thing. इसको save as करते हैं पहले. And if statement is written by using if keyword.
कैसे लिखते हैं मैं करके दिखाता हूँ आपको इफ को, आपको मालूम है ये स्क्रीन, आई गेस इट्स विजिबल टू यू इन नाइस वे। ए इज इक्वल टू 33, मैंने एक वेरिएबल लिया उसको असाइन की वैल्यू 33, बी इज इक्वल टू 200, इफ बी इज ग्रेटर देन ए प्रिंट is greater than A. A is equal to 33, B is equal to 200. If B is greater than A, print A, B is greater than A. देखते हैं, B is greater than A. ठीक है, क्या किया इस एग्जाम्पल में हम लोगों ने, तो पहले तो A एक वेरिएबल या B वेरिएबल या दोनों को वैल्यू असाइन कर दी, बाद में क्या किया इफ यूज किया, इफ B इज ग्रेटर देन A ऐसा बताया कॉलन के साथ, जैसे कॉलन आता है तो यहाँ पे टैब आ जाएगा, व्हाइट स्पेस बोलते हैं जिसको, सो प्रिंट B इज ग्रेटर देन A, अगर ये कंडीशन ट्रू है इफ की तो ये प्रिंट होगा, अगर नहीं है तो नहीं होगा। ठीक है, इन दिस एग्जाम्पल फिर कुछ भी आउटपुट नहीं आएगा अगर वो ट्रू नहीं है तो, क्योंकि हम लोगों ने खाली इफ यूज किया है इसमें। इन दिस एग्जाम्पल वी यूज टू वेरिएबल्स A एंड B विच आर यूज्ड एज पार्ट ऑफ इफ स्टेटमेंट to test whether A is greater than B is greater than A. As A is 33 and B is 200, we know that 200 is greater than 33, so we print to the screen B is greater than A. Next is intendation. What is intendation? Python relies on intendation using white space to define scope in the code. Other programming languages often use curly brackets for this purpose. अभी आप लोगों ने सी लैंग्वेज पढ़ा होगा, तो सी लैंग्वेज में जब हम लोग इफ यूज करते हैं तो इफ के नीचे कर्ली ब्रैकेट यूज करते हैं, और जहां पे वो क्लोज होता है वहां पे फिर कर्ली ब्रैकेट यूज करते हैं, या लूप यूज करते हैं, फॉर लूप यूज किया या कुछ, तो उसमें भी फॉर के बाद हम लोग कर्ली ब्रैकेट यूज करते हैं ओपन, और बाद में क्लोज यूज करते हैं नीचे में जहां पे खत्म हो रहा होता है। तो पाइथन में हम लोग वैसा कर्ली ब्रैकेट यूज नहीं करते हैं, तो इफ स्टेटमेंट जब हम लोग लिखते हैं तो उसको एंडिंग हम लोग कॉलन से करते हैं, और जब नेक्स्ट लाइन लिखते हैं तो वहां पे हम लोग एक वाइट स्पेस छोड़ते हैं हम लोग। सो दिस इज द वे in this is way in python we follow in python har like programming language ka alag alag way hota hai, jaise c ka maine bataya aapko curly bracket use karte hain, yahan pe hum log white space use karte hain, likhte hain hum log, theek hai, jaise ki upar main karke dikhaya hai hum logo ne, to yahan pe maine white space choda, maan lo maine white space nahi choda hota to kya hota, a is equal to 33, b is equal to 200 liya suppose wapas se, if ग्रेटर देन ए, व्हाइट स्पेस नहीं छोड़ा मैंने, ग्रेटर देन यहाँ पे क्या आ गया, तो यहाँ पे वो बता रहा है कुछ तो एरर दिखाया, यहाँ पे लिखा है इंटेंडेशन एरर, इंटेंडेशन एरर मतलब क्या हो गया, वहां पे व्हाइट स्पेस चाहिए, व्हाइट स्पेस नहीं है। पहली चीज तो आपको सिंटेक्स हमेशा याद रखना, एक चीज कि वो तो याद हो जाएगा आपको, जहां पे भी पाइथन में एंडिंग में कॉलन आ रहा है, कॉलन आ रहा है वहां पे आपको इंटेंडेशन देना है, एक चीज वो हो गई। और अगर उस सिंटेंस पे कॉलन आता है और आपने कॉलन नहीं दिया हुआ है तो वो यहाँ पे एरर दिखाएगा आपको, यहाँ पे कॉलन आना चाहिए, फिलहाल यहाँ पे वो एरर दिखा रहा है, मतलब इसके यहाँ पे कुछ प्रॉब्लम है, तो क्या प्रॉब्लम है, वो यहाँ पे व्हाइट स्पेस नहीं है। ठीक है, तो वही लिखा है यहाँ पे, इफ स्टेटमेंट विदाउट इंटेंडेशन विल रेज एन एरर। एल इफ कीवर्ड्स इन पाइथन वे ऑफ सेइंग इफ प्रीवियस कंडीशंस वेर नॉट ट्रू देन ट्राई दिस कंडीशन। अभी जैसे कि मैंने यहाँ पे ये लिखा ए इज इक्वल टू 33, यहाँ की बात कर रहा हूं मैं, ये इतने वाले प्रोग्राम की, तो ए इज इक्वल टू 33, बी इज इक्वल टू 200, सो बाद में क्या बोला मैंने, लिखा है इफ बी इज ग्रेटर देन ए प्रिंट बी इज ग्रेटर देन ए, बट मान लो कि ये ट्रू नहीं होता तो क्या होता, तो वो आउटपुट कुछ भी नहीं देता था। ठीक है, तो हमारे पास इस चीज के लिए हमारे पास उसमें else if करके डाल सकते हैं ताकि वो और conditions भी चेक करेगा, अगर b is not greater than a तो दो और पॉसिबिलिटी है, उसमें एक पॉसिबिलिटी ऐसा होता है कि b इक्वल टू a हो सकता है, तो वो करने के लिए क्या करना पड़ता है, तो हमें इसके अंदर else if डालना पड़ता है। अगेन आई एम टेलिंग यू, else if इज नॉट e l s e if, it is elif, make sure this, it is elif, else if matlab elif, else ko short mein likhte hain hum log el
एंड आई एन लिखते हैं विदाउट गैप, ठीक है। तो करके दिखाता हूं मैं, वैसे बाय डिफॉल्ट ए एंड बी की वैल्यू ऑलरेडी ऊपर डाली हुई है, तो वापस नहीं डाला तो भी चलेगा, बट आपको स्टार्टिंग का है तो मैं बार बार देख के दिखाता हूं मैं। सो इफ बी इज ग्रेटर देन ए, कॉलन कॉलन आया, यहाँ पे एक व्हाइट स्पेस आएगा, व्हाइट स्पेस में टैप देना है आपको, प्रिंट बी इज ग्रेटर देन ए, ऐसा आ गया। अभी अभी देखो हमारा प्रोग्राम अभी कंटिन्यू हो रहा है, इसलिए मैं डबल इंटर नहीं दे सकता, डबल इंटर दूंगा तो इसका आउटपुट दे देगा मुझे। फिर देखो एल इफ, ठीक है, एल इफ क्या, तो मैं क्या करना चाहता हूँ, वेदर ए इज इक्वल टू बी है क्या, प्रिंट एंड बी आर इक्वल, इज इट ओके। तो वापस से एक चीज ध्यान देना कि इफ है उसके अंदर, अगर ये इफ कंडीशन ट्रू होती है तो उसके अंदर का प्रिंट होना चाहिए, तो अंदर का प्रिंट होना चाहिए, इसीलिए यहाँ पे टैप दिया हुआ है। वापस से अगर ये ट्रू नहीं हुआ तो यहाँ पे जाएगा, तो यहाँ पे एलिफ में जाएगा, तो वापस से जैसे इफ स्टार्ट हो रहा है वहीं से फिर एलिफ भी चालू होगा। एलिफ ट्रू हो गया तो वापस से उसके अंदर प्रिंट होना चाहिए, एलिफ के अंदर वाला कंटेंट को हम लोगों ने टैप दिया क्योंकि उसके सिंटेक्स में यहाँ पे कॉलन आता है, ठीक है। तो ये अगर आपने एलिफ को आगे लिखा तो फिर एरर देगा वो, एलिफ इज जस्ट लाइक इफ ओनली, तो इसलिए जैसे इफ से स्टार्ट किया जहां से वहीं से एलिफ को भी स्टार्ट करना है। B is greater than A. B is greater than A. ये true था। अभी मान लो मैं एक ऐसा लेता हूँ, A is equal to 1, B is equal to 1, ठीक है? एलिफ ए एंड बी आर इक्वल, यहां पे क्या आया, ए एंड बी आर इक्वल, क्यों, क्योंकि ए इज इक्वल टू वन लिया है, बी इज इक्वल टू वन लिया है, ठीक है। सो दैट इज द एडवांटेज ऑफ एल्स इफ। अभी मान लो कि 8-10 कंडीशंस है या 8-10 चीजें करके देखनी है, कोई लॉजिकल ऑपरेशन करना है, इसमें एंड करके देखा और करके देखा, नैंड करके देखा, नॉर करके देखा, और भी 4-5 चीज करके देखी, लेकिन वो कंडीशन कोई भी सेटिस्फाई नहीं हो रही है, फिर तो आउटपुट पे हमें क्या चाहिए, तो एक लास्ट में हम लोग एल्स करके डाल सकते हैं। एल्स में मतलब ऊपर का कोई भी अगर सेटिस्फाई नहीं हो रहा है, कोई भी ट्रू नहीं हो रहा है, कोई भी नहीं हो रहा है, देन बाय डिफॉल्ट वो एल्स में जो लिखेंगे हम लोग प्रिंट करके, वो बाय डिफॉल्ट वो एल्स एग्जीक्यूट हो जाएगा। तो नेक्स्ट जो है हमारा वही है एल्स। तो इफ एल्स मतलब वो कंप्लीट कब होता है, इफ के साथ जब एल्स डालते हैं तभी कंप्लीट होता है, बट ऐसा जरूर नहीं कि एल्स डालना ही चाहिए, बट इसलिए मैंने पहले इफ बताया आपको, फिर एल्स इफ बताया और फिर एल्स बताया, बट ये सारे के सारे एक ही के पार्ट है, एक ही इसके अंदर पार्ट, ऐसा नहीं कि अलग अलग है। एल्स क्या है, द एल्स कीवर्ड कैचेस एनीथिंग विच इज नॉट कॉट बाय द प्रिसाइडिंग कंडीशंस। मतलब क्या हो गया कि मैंने अगर ए इज इक्वल टू समथिंग डाला, बी इज इक्वल टू समथिंग, तो इफ A is greater than B is greater than A, वो भी satisfy नहीं हो रहा है। Else if A is equal to B, वो भी satisfy नहीं हो रहा है। तो by default वो third हो जाएगा। Third क्या हो जाएगा कि B is less than A, तो उसको हम लोग else में डाल देंगे और उसमें condition डालने की जरूरत नहीं है, ठीक है। मैं करके दिखाता हूँ, जैसे कि A is equal to 200 लिया, सपोज हमने B is equal to 33 लिया हमने, ठीक है। If B is greater than A, प्रिंट बी इज ग्रेटर देन ए, ठीक है। प्रिंट ए एंड बी आर इक्वल, else print
उसने पहले क्या किया, ए की वैल्यू 200 ली, बी की वैल्यू 33 ली. नाउ व्हाट इफ बी इज ग्रेटर देन ए, तो बी ग्रेटर देन ए है क्या, बी 33 है, तो 33 कभी भी ग्रेटर देन 200 से नहीं हो सकता है, तो बाय डिफॉल्ट वो इसको नेगलेक्ट कर देगा. फिर जाएगा वो एल्स इफ पे, एल्स इफ पे ए इज इक्वल टू बी चेक करेगा, ए इज इक्वल टू बी है क्या, नहीं है. सो बाय डिफॉल्ट फिर वो क्या करेगा, थर्ड वाला जो है वो ले लेगा, वो उसमें कुछ भी कंडीशन नहीं है, मतलब ये दोनों नहीं हुआ तो ये वाला जो है उसका शो करेगा आउटपुट, ये आउटपुट के एल्स में ए इज ग्रेटर देन बी. तो यहाँ पे लिख दिया ए इज ग्रेटर देन बी, ठीक है. यहाँ पे आप जो लिखोगे वो यहाँ पे लिख देगा, दैट इज द यूज ऑफ एल्स. आप सारे कंडीशन चेक करवा लो ऊपर में, लास्ट में एल्स डाल दो. हाँ, एक और चीज है कि वी कैन यूज एल्स विदाउट एल्स इफ. हम लोग एल्स को यूज कर सकते हैं विदाउट यूजिंग एल्स इफ. ऐसा नहीं कि एल्स इफ को लगा के ही करना है हमें, उसके बिना भी हम लोग कर सकते हैं. जैसे कि यहाँ पे करके दिखाता हूं मैं आपको, तो ए और बी की वैल्यू ऑलरेडी ली हुई है हम लोगों ने 233, तो वही रखते हैं हम लोग. प्रिंट बी इज ग्रेटर देन ए, बाद में एल्स डायरेक्टली डाल सकते हैं ऐसे करके, ए इज ग्रेटर देन बी, सो ए इज ग्रेटर देन बी, ठीक है. तो इस वजह से भी आप कर सकते हो, मतलब ए बी को डिफाइन कर दो ऊपर और फिर बाद में आप खाली इफ एल्स डायरेक्टली भी यूज कर सकते हो आप, नॉट एन इश्यू, ठीक है. नाउ व्हाट इज दिस शॉर्ट हैंड इफ. शॉर्ट हैंड का मतलब क्या होता है, मतलब ये होता है कि आपका कोई भी तीन चार लाइन का कोड या तीन चार लाइन का कोई भी सिंटेक्स, उसको अगर आप शॉर्ट में रिप्रेजेंट कर सकते हो तो दैट इज कॉल्ड एज शॉर्ट हैंड. जैसे कि अगर मैं कहीं पे भी इल्स एफ लिख रहा हूँ, इफ एल्स लिख रहा हूँ, इफ एल्स, तो यहाँ पे कितने लाइन यूज में लिख रहा हूँ, एक दो तीन चार, तो इसको मैं एक लाइन में लिख सकता हूँ क्या, अगर मैं लिख सकता हूँ सो दैट विल बी शॉर्ट हैंड इफ, ठीक है. तो वो पॉसिबल है, ठीक है. यहाँ पे भी आप शॉर्ट हैंड देखो, मतलब उसका शॉर्टकट, उसका शॉर्ट वे क्या है, शॉर्ट वे क्या है, दैट इज शॉर्ट हैंड. तो शॉर्ट हैंड इफ क्या होता है कि जैसे कि इफ यू हैव ओनली वन स्टेटमेंट टू एग्जीक्यूट, यू कैन पुट इट ऑन द सेम लाइन एज इफ स्टेटमेंट. ठीक है, तो एक लाइन में हम लोग लिख सकते हैं, कैसे लिखेंगे, सो इफ ए इज ग्रेटर देन बी, प्रिंट ए इज ग्रेटर देन बी करके देखते हैं हम लोग डायरेक्टली. मैं यहां से कॉपी किया मैंने उसको एंड यहां से पेस्ट किया है, यहां पे आ गया ए इज ग्रेटर देन बी, डबल बार इंटर करना पड़ा. सो इफ इफ वाला जो है वो एक लाइन में आ गया. शॉर्ट हैंड इफ एल्स, तो वैसे एक लाइन में इफ एल्स को भी लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं. कैसे लिखेंगे, जैसे कि यहां पे करके दिखाता हूं मैं आपको. ओके, पी कैपिटल हो गया, प्रिंट ए, इफ ए इज ग्रेटर देन बी एल्स प्रिंट बी. नाउ व्हाट इज द मीनिंग ऑफ दिस, तो ए जो है ये आप स्मॉल में लिखो, कैपिटल में वो बाय डिफॉल्ट वो एक ले लेता है, बट हम लोग यहाँ पे ऐसा लिखेंगे, ऊपर लिखा था, ठीक है. तो अब ये क्या बोल रहा है, ये ए और बी की वैल्यू क्या ली है इसने, तो ए की वैल्यू 200 ली है, बी की वैल्यू 33 ली हुई है, यहाँ पे लिखा है हम लोगों ने, ठीक है. नाउ प्रिंट ए इफ ए इज ग्रेटर देन बी, मतलब ए प्रिंट करो अगर ए ग्रेटर देन बी है, एल्स प्रिंट बी. तो अभी फिलहाल हमारे केस में ए इज ग्रेटर देन बी आ रहा है, तो ए प्रिंट करेगा, तो उसने ए प्रिंट किया, ठीक है. दूसरे वे से कैसे कर सकते हैं इसको, आपको जो लिखना है वो भी आ सकता है उसके अंदर. तो उसने ए की वैल्यू डायरेक्टली प्रिंट कर दी, मतलब कहने में डबल इन्वर्टेड कॉमा में अगर आप उसको लिखते हो तो वो ए को एज ए स्ट्रिंग लेता है वो, अगर सिंगल में लिखते हो तो ए को एज ए वेरिएबल लेता है वो, आप मतलब विदाउट डबल इन्वर्टेड कॉमा में लिखते हो तो एज ए वेरिएबल लेता है उसको. तो आप प्रिंट डबल इन्वर्टेड कॉमा करके कुछ मैसेज डालना चाहते हो तो मैसेज यहाँ पर प्रिंट हो जाएगा, मतलब इफ एल्स को भी आप एक लाइन में लिख सकते हो, ठीक है.
वैसे ही यू कैन हैव मल्टीपल एल्स स्टेटमेंट ऑन द सेम लाइन. मल्टीपल एल्स स्टेटमेंट मतलब इफ एल्स नहीं, सॉरी एल्स इफ नहीं, एल्स इफ नहीं बट इफ देन एल्स एंड देन एल्स. इस वजह से एक लाइन में आप उसको लिख सकते हो. अगर आपको एक लाइन में लिखना है तो उस वजह से भी लिख सकते हैं. जैसे कि मैं करके दिखाता हूँ आपको, कैपिटल है उसको स्मॉल करना पड़ेगा. प्रिंट ए इफ ए इज ग्रेटर देन बी, एल्स प्रिंट इक्वल टू इफ ए इज इक्वल टू बी, एल्स प्रिंट बी. ठीक है, मतलब क्या हुआ कि अगर ए ग्रेटर देन बी है तो प्रिंट ए करो. वैसे वो अंदर में इसलिए कोई फर्क नहीं पड़ता कैपिटल रखा या स्मॉल रखा. ठीक है, वो हमें देखा नहीं था. ये डबल इन्वर्टेड कॉमा में है तो बाय डिफॉल्ट वो कैरेक्टर की तरह स्ट्रिंग या कैरेक्टर की तरह ले रहा है वो. तो आप उसमें मैसेज डालो या कैपिटल ए डालो स्मॉल ए डालो कोई फर्क नहीं पड़ता. वो खाली कंडीशन चेक करेगा ए इज ग्रेटर देन बी या नहीं है. अगर ए ग्रेटर देन बी नहीं होता है तो एल्स प्रिंट इक्वल टू. इक्वल टू मतलब अगर ए इज इक्वल टू बी है तो एल्स प्रिंट बी. अगर इक्वल टू भी नहीं है ग्रेटर भी नहीं है तो आप डायरेक्टली बी प्रिंट कर दो. बी क्यों? क्योंकि बी डाला हुआ है वहां पे, इसीलिए आप डाल दो मैसेज कि ए इज लेस देन बी, तो भी वो लेस देन बी मैसेज प्रिंट करेगा. तो यहाँ पे ए क्यों उसने प्रिंट किया? बिकॉज दिस कंडीशन इज ट्रू, ए इज ग्रेटर देन बी, 200 इज ग्रेटर देन 33. ठीक है, नाउ हम लोग लॉजिकल ऑपरेशन पे जा रहे हैं कि दो कंडीशन को एट ए टाइम चेक करवा सकते हैं क्या. मतलब तीन वेरिएबल है, सपोज मेरे पास ए है बी है एंड सी है. तो ए को एक वैल्यू असाइन की नंबर, बी को नंबर असाइन किया, सी को नंबर असाइन किया. टेस्ट इफ ए इज ग्रेटर देन बी एंड इफ सी इज ग्रेटर देन ए. If C is greater than A, if A is greater than B and C is greater than A, both conditions are true. ठीक है, करके देखते हैं हम लोग. तो both condition को अगर वो कर रहा है satisfy तो बीच में इन दोनों के बीच में and आएगा. अगर दोनों में से एक condition को अगर satisfy करवाना है A is greater than B और B is C is greater than A तो और आ जाएगा यहाँ पे. ये सारी चीजें आपको ऑलमोस्ट मालूम ही है, खाली जस्ट रिवाइज कर रहे हैं हम लोग. और कहीं थोड़ा बहुत सिंटेक्स का चेंज है तो वो भी समझ में आ जाएगा आपको. जैसे कि मैंने ए और बी ऊपर लिया हुआ है, सी नहीं लिया हुआ है, तो मैं वापस से ए ले लेता हूँ. ए इज सपोज 200, बी इज 30. If A is greater than B, print तो यहाँ पे उसने दोनों कंडीशन चेक की इफ के अंदर, A is greater than B and C is greater than C. C is greater than A. तो उसने पाया कि दोनों जो है वो ट्रू है. ए क्या है हमारा 200, तो ग्रेटर देन बी. बी क्या है 30, तो ए इज ग्रेटर देन बी. सी इज ग्रेटर देन ए, व्हाट इज सी 300 एंड व्हाट इज ए 200, तो सी इज ग्रेटर देन ए. तो दिस इज आल्सो सेटिस्फाई, दिस इज आल्सो सेटिस्फाई. फिर वो इसके अंदर जाएगा और जो भी प्रिंट करने के लिए बोल रहे हैं वो कर देगा. थोड़ी देर के लिए मैं क्या करता हूँ, सी की वैल्यू चेंज कर देता हूँ, सी इज इक्वल टू 0 या सी इज इक्वल टू 2 से. ठीक है, फिर मैं वापस से वाली कंडीशन लिखता हूँ. अभी ट्रू नहीं होगा तो कुछ भी नहीं देगा क्योंकि एल्स है ही नहीं उसमें. ठीक है, तो बाहर वो लूप के बाहर आ, मतलब इफ के बाहर आ गया वो, तो उसने कुछ भी आउटपुट नहीं दिया. ठीक है, सिमिलरली और के थ्रू भी कर सकते हैं हम लोग. कैसे करेंगे? अभी फिलहाल हमारा ए क्या है, जब हम लोग इसमें ए इज ग्रेटर देन बी सेटिस्फाई हो रहा है क्योंकि ए 200 है बी 30 है, बट सी इज ग्रेटर देन ए सेटिस्फाई नहीं हो रहा क्योंकि सी हमारा 2 ले लिया है हम लोगों ने और ए 200 है, तो ए ग्रेटर है सी ग्रेटर नहीं है. तो ऐसे केस में अगर हमें और डाल देंगे
तो एक कंडीशन जो अगर ट्रू होगा तो भी वो ये अंदर का स्टेटमेंट को एग्जीक्यूट करेगा, वो करके देखते हैं हम लोग। अगर मैंने एंड की जगह और डाला, तो जब एंड डाला था तब उसमें दोनों कंडीशन ट्रू नहीं थी, जो बाहर आ गया विदाउट गिविंग एनी आउटपुट। इसमें क्या मैसेज क्या डाला, और में एटलीस्ट वन कंडीशन इज ट्रू, तो हम लोग वैसे लिखेंगे एटलीस्ट वन कंडीशन इज ट्रू। एटलीस्ट वन कंडीशन इज ट्रू, ठीक है। तो इस वजह से आप if else, इस वजह से या दो कंडीशन को इफ में कैसे हम लोग चेक कर सकते हैं, कंपेयर कर सकते हैं और आउटपुट दिखा सकते हैं एंड के थ्रू और के थ्रू, ये सारी चीजें हम लोगों ने देखा है। तो बेसिकली इफ एल्स जो है वो हम लोगों ने पाइथन में कैसे यूज करते हैं वो हम लोगों ने देखा है, ठीक है। तो ये अभी आपको ऑलमोस्ट क्लियर हो गया होगा, एक बार आप खुद से इम्प्लीमेंट करोगे। छोटी छोटी हल्की फुल्की गलतियां रखी है मैंने, जैसे कि प्रिंट में पी कैपिटल कर दिया कहीं पे, ये सब ताकि आप डायरेक्टली कॉपी पेस्ट ना करो। एक तो मैंने वर्ड आपको अपलोड करके देता हूँ, मतलब कुछ करना ही नहीं है आपको, ठीक है। तो उसमें आपको थोड़ा बहुत अगर आपने फेरफार नहीं किया तो आपको समझ में नहीं आएगा, एज इट इज मैंने लिख दिया तो फिर वो भी थोड़ा प्रैक्टिस के लिए हल्का फुल्का गलती होनी चाहिए, तो वो आप लोग को करके देखना पड़ेगा। जब आप करके देखोगे आपको इजिली समझ में आ जाएगा, कहीं भी प्रॉब्लम आएगी तो यू कैन आस्क मी। एक दो प्रोग्राम करेंगे हम लोग, ठीक है। उससे पहले आपको बताता हूँ आप लोगों ने क्या करना है। मैं थोनी यूज करता हूँ, तो आप भी थोनी डाउनलोड कर लो आपके पीसी लैपटॉप में, अभी नहीं करना है बाद में कर लेना, कुछ भी नहीं है, सिंपल है। गूगल में जाके थोनी डाउनलोड ऐसा लिखो। थोनी क्या है, तो एक आईडी है, जैसे कि पाइथन को एग्जीक्यूट करने के लिए, इम्प्लीमेंट करने हम लोग कोड लिखने के लिए एनाकोंडा यूज कर सकते हैं, पाइचार्म यूज कर सकते हैं, वैसे थोनी भी एक आईडी ही है। तो यहाँ पे जैसे कि दिख रहा है आपको, यहाँ पे जाने का, यहाँ पे डाउनलोड है, आगे जाके और आएगा डाउनलोड कर लेना, बाय डिफॉल्ट ये ऐसा आ जाएगा, यहाँ पे डाउनलोडिंग हो जाएगी। क्या करने वाला हूँ, आप यहाँ से भी कर लो, हार्डली 3 MB का कुछ तो है या 4 MB का कुछ तो है, एक बार चेक कर लेंगे कितने MB का है ये। मतलब 1718 MB का है वो, ठीक है। तो भी कुछ बड़ा नहीं है क्योंकि सॉफ्टवेयर सब जो होते हैं ये सब बहुत मेमोरी बहुत ऑक्यूपाई करते हैं, बट इसका ठीक है। मैं क्या करता हूँ, आप लोग वहाँ से भी ट्राई करना, नहीं तो मैं इसको एक लिंक में डाल के आपको मैं लिंक शेयर कर लूंगा, तो आप डायरेक्टली वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो और इसको इंस्टॉल कर लेना। इंस्टॉलेशन बहुत ही सिंपल है इसका, ठीक है। तो आज ही मैं शेयर कर लूंगा आपसे, तो आप उसको डाउनलोड कर लेना आपके पीसी में। ऐसा नहीं है थोनी में ही इम्प्लीमेंट करना है, अगर आप कोई में से कोई एनाकोंडा यूज कर रहा है तो एनाकोंडा यूज कर सकता है, आप में से कोई पाइचार्म कर रहा है तो पाइचार्म कर सकता है, या जो भी है। डायरेक्टली आप पाइथन का आईडी यूज करना चाहते हो तो वो भी, जैसे पाइथन आपने इंस्टॉल किया होगा तो ये आईडी करके आता है पाइथन का, जो प्रोग्राम में अभी थोनी में करके दिखाने वाला हूँ आपको, वो आप लोग डायरेक्टली पाइथन में आईडियली जो है उसमें आप डायरेक्टली करके देख सकते हो, ठीक है। करना क्या है, यहाँ से न्यू लेना है और स्टार्ट कर देने का प्रोग्राम, पूरा का पूरा प्रोग्राम हो गया, यहाँ पे जाके रन करना है। रन करोगे आपको इस वाले विंडो पे आउटपुट दिखाई देगा, ठीक है। सो लेट्स स्टार्ट विद द फर्स्ट प्रोग्राम, आज दो प्रोग्राम करते हैं अभी, ठीक है। अभी तक जो मैं पढ़ाया है उसमें किसी कुछ डाउट है क्या, बिकॉज मैं क्या भूल जाता हूँ पूछना आपसे। एनीबॉडी इज हैविंग एनी डाउट,
क्योंकि वन वे हो रहा है वो, बट नेक्स्ट वीक से हाँ एक चीज बताना था मेरे को, अभी अभी जो सैटरडे आएगा उसमें आप लोगों को आपके सिस्टम लेके आने के, मतलब आपका या तो लैपटॉप या तो पीसी पे बैठने का है, क्योंकि मैं प्रोग्राम करूंगा भी और उसी के पैरेलल ही उसी के जैसा एक प्रोग्राम आपको दूंगा भी थोड़ा बहुत चेंज करके, तो आपने ड्यूरिंग द सेशन उसको करना है और मुझे दिखाना है, फिर प्रॉब्लम आएगी तो मैं आपको करके दिखाऊंगा मैं, ठीक है? साहिल डू यू हैव एनी प्रॉब्लम राइट नाउ? नो सर, नो सर. करण, प्रीति, नो सर. प्रिया आपसे नहीं पूछूंगा अभी, आपको मैं पिछले वाला जो है थोड़ा बहुत बता दूंगा, उसके बाद पूछूंगा आपको डाउट है कि नहीं. सिद्धिका, नो सर. श्रेया, नो सर. निशा, नो सर. गौरी, नो. अक्षय, नो सर. ठीक है, कुछ डाउट आता है तो आप बीच में मेरे को पूछ लो, इंटरप्ट कर, मतलब ऐसा कुछ कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है? सो अभी मैंने क्या किया, थॉनी में मैं प्रोग्राम करने जा रहा हूँ. प्रोग्राम का नाम क्या है? प्रोग्राम का नाम है टू फाइंड लार्जेस्ट ऑफ टू नंबर्स. मतलब दो नंबर है हमारे पास और उन दो नंबर का वो हमें लार्जेस्ट बताएगा, लार्जेस्ट ऑफ टू नंबर बोल सकते हैं आप उसको. तो कैसे करेंगे? एक वे कैसा है कि मैं अगर सपोज दो वेरिएबल लेता हूँ, इजी वे नहीं है वो, बट ठीक है. ए बी इज इक्वल टू 30 लिया मैंने ऑलरेडी, वेरिएबल डिफाइन कर दी, उनकी वैल्यू डिफाइन कर दी, ए इज इक्वल टू 20, बी इज इक्वल टू 30, ठीक है. अभी क्या कर रहा हूँ मैं, इफ ए इज ग्रेटर देन बी, ठीक है. तो अभी देखो इसमें एक सबसे बड़ा एडवांटेज क्या होता है, जब आईडी यूज करते हो, तो जब आईडी यूज करते हो तो बाय डिफॉल्ट वो वाइट स्पेस छोड़ के आपको देता है वो, तो यहाँ पे आपको टैब देने की जरूरत नहीं है, ठीक है. दैट इज वन एडवांटेज ऑफ यूजिंग आईडीई. जब हम लोग वहां पे कर रहे थे तो वहां पे हमें टैब देने की जरूरत पड़ती थी, यहाँ पे देने की जरूरत नहीं, क्योंकि यहाँ बाय डिफॉल्ट वो टैब के साथ ही आ, जैसे यहाँ पे उसने कॉलम देखा उसने टैब दे दिया है. इफ ए इज ग्रेटर देन बी, प्रिंट is larger than b, ठीक है. else print a is smaller than b, ठीक है. ये छोटा सा प्रोग्राम है, सेव कर लेंगे. Phoenix. ये टू लार्जर नंबर, वन डॉट पी आई डालना है तो डाल सकते हो आप, नहीं डाला तो भी चलेगा. तो ये हो गया, ठीक है. इसको अगर मैं रन करूं, ये प्रोग्राम इतना था. व्हाट इज द यूज ऑफ हैश? हैश मींस कमेंट देने के लिए, वो एग्जीक्यूट नहीं होता है, ठीक है. जब भी आपको कुछ कमेंट डालना है पाइथन में इधर, तो आपको हैश यूज करना पड़ता है. तो उसमें क्या दिया, ए इज स्मॉलर देन बी. कैसे रन किया हम लोगों ने, सिंपल है. ए को मैंने एक वैल्यू असाइन की 20, बी को एक वैल्यू असाइन की 30. इसमें क्या किया, इफ ए इज ग्रेटर देन बी, प्रिंट ए इज लार्जर देन बी, इफ else print a smaller than b. तो हमारा a smaller है इसलिए ऐसा है. बट मुझे क्या चाहिए, मुझे प्रोग्राम ऐसा नहीं चाहिए. मुझे प्रोग्राम कैसा चाहिए, तो a की वैल्यू मैं खुद से डालूं और b की वैल्यू भी खुद से डालूं, और जितने बार मैं एग्जीक्यूट करूंगा तो मैं हर बार वैल्यू चेंज कर सकता हूं. इसमें क्या है, a और वैल्यू की वैल्यू फिक्स हो गई, a और b की वैल्यू. उसको करने के लिए क्या करना पड़ेगा, a int input enter value of first number,
pin code. Enter value of second number. ठीक है, तो अभी जब आप इधर चाहते हो तो यहाँ से ये पिछले वाला डिलीट भी कर सकते हो, राइट क्लिक करने का यहाँ पे, ये हमारा आउटपुट विंडो है और ये हमारा यहाँ पे हम लोग प्रोग्राम लिखते हैं. ठीक है, तो आउटपुट विंडो को क्लीन करना है तो राइट क्लिक करो और क्लियर पे क्लिक कर दो तो क्लीन हो जाता है वो. ठीक है, अभी मैंने क्या किया, पहले रन करके दिखाता हूँ मैं आपको, फिर बताऊंगा. सर ब्रैकेट नहीं दिया अभी मैं. बताया आंसर was given me the reply, please let me know. करण और साहिल कौन सा? साहिल सर. ओके, दोनों की आवाज एक ही जैसी है. ठीक है, तो अभी ये किया, अभी रन करेंगे. इंटर वैल्यू ऑफ फर्स्ट नंबर, तो एक काम करता हूं मैं, इसको क्लियर कर देता हूं यहाँ पे. आप अभी क्या कर रहे हो आज का? अभी यू आर स्टडिंग इन? सर आई एम इन थर्ड ईयर. थर्ड ईयर ऑफ कंप्यूटर इंजीनियरिंग. विच कॉलेज? ट्रिनिटी एकेडमी ऑफ इंजीनियरिंग पुणे. ओके, ट्रिनिटी एकेडमी ऑफ इंजीनियरिंग. थर्ड ईयर कंप्यूटर इंजीनियरिंग में, इंजीनियरिंग के हो क्या? यस सर. मुझे एक्चुअली काम था, लेकिन वो ठीक है. I need some reference for the students admission for next year. So, कोई डिप्लोमा में फ्रेंड है या 12th में कोई फ्रेंड है तो उसका चाहिए था मेरे को. ठीक है, इंटर वैल्यू ऑफ फर्स्ट नंबर. तो मैंने सपोज डाल दिया 200, सेकंड नंबर सपोज डाल दिया 100, इसमें बाय डिफॉल्ट दिखा दिया ए इज लार्जर देन बी. ठीक है, तो सिंपल सा है, ए इज इक्वल टू इंट. इंट क्यों दिया हम लोगों ने? बिकॉज वो बाय डिफॉल्ट हम लोग जो डाल रहे हैं वो 200, 300, 100, 1, 2, 3 इस टाइप से डाल रहे हैं. ठीक है, तो पॉइंट्स में नहीं डाल रहा है, इसीलिए इंट डिफाइन करना पड़ता है वहां पर, एज ए इंटीजर लेगा वो उसको. और ये सिंटैक्स है उसका, इनपुट इंटर वैल्यू ऑफ फर्स्ट नंबर. ठीक है, बी इंट इनपुट इंटर वैल्यू ऑफ सेकंड नंबर. ठीक है, अभी मुझे चाहिए कि मैं 200 पॉइंट समथिंग में फ्लोट में लूं, तो क्या करना पड़ेगा? कुछ नहीं करना पड़ेगा, मुझे फ्लोट में दे दूंगा यहाँ पे. सेव किया, इसको क्लियर करता हूं मैं. फर्स्ट नंबर सपोज मैंने उसको पॉइंट में डाला भी नहीं, मान के चलो ऐसा रखा मैंने, ए इज ग्रेटर देन बी. अगर मैंने वापस से रन किया सपोज 200.2, ए इज लार्जर देन बी. ठीक है, तो आप पॉइंट में इस वजह से डाल सकते हो उसको फ्लोट वहां पे लिख के. अभी अगर दिमाग में क्वेश्चन ऐसा आ रहा है कि इंट करके देखते हैं, करके देखेंगे इंट इंट. हंड्रेड पॉइंट थ्री आ गया, पॉइंट में नहीं ले रहा है वो, देखा गया. उसके लिए फ्लोट एज ए फ्लोट डिक्लेयर करना पड़ेगा. तो क्लियर हो गई ये बात? अगर आप चाहते हो कि सारे नंबर लेना चाहते हो, ठीक है, तो फिर आप फ्लोट करके कर दो. तो फ्लोट करने के बावजूद भी अगर आपने पॉइंट में नहीं लिया तो भी चलेगा. ठीक है, लेकिन इंट करके आप पॉइंट वाले वैल्यूज नहीं ले सकते. तो ये हो गया सिंपल सा प्रोग्राम टू फाइंड द लार्जर नंबर बिटवीन टू नंबर्स. अभी सपोज मुझे 3 नंबर का करना है, एंड क्या होगा? अभी मैं लॉजिक आपसे नहीं पूछूंगा, बट आगे जाके मैं पूछने वाला हूँ. फिलहाल मैं खुद करके दिखाता हूँ. मैं यहाँ पे क्या करने वाला हूँ, टू फाइंड
largest of three numbers. Num1, float, input, enter, first number. ठीक है, ये प्रोग्राम मैंने इसमें लिखा हुआ है वर्ड में, बट इशू एक ही चीज है, जब आप कॉपी पेस्ट अगर कर रहे हो इन केस करो मत, तो यहाँ पे जो होता है ना, ये जो होता है ये थोड़ा सा चेंज कर देना, क्योंकि वहां से जो कॉपी पेस्ट होके आता है वो, और ये इसमें थोड़ा सा चेंज आ जाता है वो, तो उसकी वजह से यहाँ पे एरर दिखाता है वो डबल इन्वर्टेड जो है। ठीक है, तो ये अगर आप कॉपी पेस्ट मार रहे हो तो वहां पे चेंज कर लेना वो। वर्ड से कॉपी पेस्ट कर रहे हो तो मेरे वर्ड से, यहाँ से मैंने यहाँ पे नोट्स अपलोड किए हैं। टू, कौन सा प्रोग्राम कर रहे हैं हम लोग बताओ मेरे को, व्हाट इज द नेम ऑफ प्रोग्राम? Finding the largest number of from three elements. Three largest among three numbers. तीन नंबर में से largest कौन सा है? तो पहले तो तीनों नंबर डालना पड़ेगा हमें, तो num1 आ गया, num2 आ गया, num3 आ गया। अभी क्या करेंगे? तो जस्ट रिसेंटली जो पढ़ा है हम लोगों ने वही करने वाले हैं। क्या करने वाले हैं? If num3 is greater than num2 and num3 is greater than num1, ठीक है, मतलब num3 greater than num2 है एंड num3 is greater than num1 है। ठीक है, मैं दोनों वैसे आपको बताता हूं, मैं सिंपल एक ये जो था सिंपल है, प्रिंट largest number is num3, ठीक है, else if num one is greater than and num one is greater than num two, number is num1, ठीक है, अभी num3 नहीं है, num1 नहीं है, तो by default क्या होना चाहिए? else print largest number is num2, ठीक है, सेव कर लेंगे। लार्जेस्ट ऑफ थ्री नंबर, लार्जेस्ट ऑफ थ्री नंबर, आप आपके हिसाब से भी नाम दे सकते हो, बट नाम ऐसा देना कि आपको याद रहे और इजिली आ जाए आपको समझ, मतलब वो कभी मैंने बोला कि वो प्रोग्राम आप रेफर करो इस प्रोग्राम के लिए, तो वो प्रोग्राम ढूंढने में आपको आधा एक घंटा नहीं लगना चाहिए। ठीक है, तो इस वजह से नाम दो, आपको याद रहे, करके देखते क्या आता है, कुछ एरर आएगा तो समझ में आएगा। इंटर फर्स्ट नंबर, क्या बात है यार, पहले वाइस में आ गया। वन, सेकंड नंबर, टू, थर्ड नंबर, थ्री, लार्जेस्ट नंबर इज थ्री, ठीक है, तो इस वजह से आप कर सकते हो। ठीक है, दूसरे नंबर चेंज करके देखते हैं इसके अंदर। थ्री, फाइव, वन, लार्जेस्ट नंबर इज फाइव,
ऐसे क्यों आ रहा है जीरो करके, क्योंकि उसको फ्लोट किया हुआ है, नम को हम लोगों ने फ्लोट किया हुआ है, ठीक है। लेट मी ट्राई वन थिंग, लार्जेस्ट इज इक्वल टू नम थ्री, दूसरा वे बता रहा था मैं आपको, इतने बार प्रिंट लिखने की जरूरत नहीं है। वैसे ही आएगा, बट डिफरेंस क्या हो जाएगा उस कि बार बार प्रिंट लिखने से अच्छा है कि बार आप प्रिंट ऐसे लास्ट में लिख के कर सकते हैं, ठीक है। प्रोग्राम दोनों सेम ही है, ठीक है। और अगर आप पॉइंट नहीं यूज करना चाहते हो तो यहाँ पे इंट यूज करो, इंट लिखो, ठीक है। और एक ट्राई कर रहा था मैं, सर डायरेक्ट लास्ट में प्रिंट एफ में कर दो ना इंट, ऐसा क्या ना, वो भी सही रहेगा। यहाँ पे यस सर, थर्टी फाइव यू कैन इट। बट ये क्यों हम लोगों ने जरूरत नहीं है करने की, क्योंकि अगर हम लोगों ने पॉइंट में लिया तो उस टाइम में फिर दिक्कत हो जाएगा, इसीलिए आंसर आने तो पॉइंट में कोई दिक्कत की बात नहीं है, क्योंकि आंसर पॉइंट में ही है, इसीलिए हम लोगों ने फ्लोट लिया जानबूझ के। सो आई होप ये प्रोग्राम आप लोगों को समझ में आया होगा। मैं ये दोनों प्रोग्राम भी अपलोड कर दूंगा वहाँ पे, वैसे इसमें अंदर लिखा ही हुआ है, अपलोड क्या करूँगा, ये देखो ये दोनों प्रोग्राम है यहाँ पे, ये जब मैं अपलोड करूँगा तो बाई डिफॉल्ट वो आ ही जाएगा, ठीक है। तो ये टास्क शीट समझ में आया आप लोगों को? हेलो, यस सर, यस सर, यस सर, नाउ वी आर गोइंग टू स्टार्ट विथ नेक्स्ट टास्क शीट।
That is task sheet number 11, Python loops. So let's start with this. हो जाएगा 15-20 मिनट में हो जाएगा, ज्यादा नहीं टाइम लगेगा इसको. Python has two primitive loop command. One is while loop, another one is for loop. With the while loop, we can execute a set of statements as long as condition is true. Example, print I as long as I is less than 6. मतलब इसके अंदर Python के अंदर जो दो primitive loop command है कौन कौन से, एक while है और एक for है. फॉर आप लोगों ने बहुत बार यूज देखा हुआ है, अभी मैंने करके दिखाया हुआ है. हम लोग यहाँ पे फॉर भी देखने वाले और वाइल भी देखने वाले हैं. सो वी आर गोइंग टू स्टार्ट विद वाइल लूप. ठीक है, तो वाइल को कैसे लिखेंगे हम लोग? आई इज इक्वल टू 1 वाइल less than 6 print i plus is equal to 1. ठीक है, देखो क्या प्रिंट हुआ, 1 2 3 4 5. अभी ये कैसे क्या लिखा है और ये आउटपुट 1 2 3 4 5 क्यों आया? तो पहले क्या है कि i एक वेरिएबल लिया हुआ, उसको वैल्यू असाइन की हम लोगों ने 1. ठीक है, अभी वाइल i इज लेस देन 6 तो क्या करेगा, पहले वो चेक करेगा i इज लेस देन 6 है क्या, तो i की पहली वैल्यू क्या है, 1 है, तो इट इज लेस देन 6. ठीक है, प्रिंट i मतलब फिर वो क्या करेगा, i की वैल्यू प्रिंट करेगा, क्या है वैल्यू i की, 1 प्रिंट हो गई. फिर क्या कर रहा है वो, i प्लस इज इक्वल टू 1, इसका मतलब क्या होता है, i प्लस इज इक्वल टू 1, i प्लस इज इक्वल टू 1 का मतलब होता है i इज इक्वल टू i प्लस 1, ये मतलब होता है, मतलब i को आप एक बार इंक्रीमेंट करो, सिंपल से फंडा. ठीक है, दैट इज द मीनिंग ऑफ i प्लस इज इक्वल टू 1. ठीक है, तो अभी i की वैल्यू एक बढ़ा दी उसने, मतलब क्या हो गया, i की वैल्यू 2 हो गई. अभी i की वैल्यू 2 हो गई तो वापस वो चेक कर रहा है, व्हाइल i इज लेस देन 6, सो i इज लेस देन 6, 2 इज लेस देन 6, यस प्रिंट i, तो i की वैल्यू क्या है, 2, तो प्रिंट हो गई 2. फिर क्या कर रहा है वो, फिर वो यहां पे कर रहा है कि प्रिंट i 2 हो गया, फिर i की वैल्यू बढ़ा दो तो 3 हो गए. 3 मींस व्हाइल 3 इज लेस देन 6 प्रिंट i, तो 3 आ गया. फिर i की वैल्यू बढ़ा दो, क्या हो गया, 4. व्हाइल i इज लेस देन 6, 4 इज लेस देन 6, यस प्रिंट i, तो 4 आ गया. बाद में i इज इक्वल टू प्लस इज इक्वल टू 1, प्लस इज इक्वल टू i प्लस इक्वल टू 1, मतलब 5 कर दो अभी i की वैल्यू. i इज लेस देन 6, यस 5 इज लेस देन 6, प्रिंट i, 5 हो गया. अभी i की वैल्यू 6 कर दो, 6 इज लेस देन 6, नहीं 6 इज इक्वल टू 6. यहाँ पे अगर i इज लेस देन इक्वल टू होता तब होता था वो, लेकिन नहीं है तो फिर वो लूप से बाहर हो जाएगा. फिर तो हमारे को खाली आउटपुट क्या मिलेगा, 1 2 3 4 5. ठीक है, इस वजह से ये वर्क कर रहा है. नोट, क्या नोट करना है, रिमेंबर टू इंक्रीमेंट आई और एल्स द लूप विल कंटिन्यू फॉर एवर. रिमेंबर टू इंक्रीमेंट आई और एल्स द लूप विल कंटिन्यू फॉर एवर. The while loop requires relevant variables to be ready. In this example, we need to define an indexing variable i which we set to 1. So initially, हमें उसको जो भी हम लोग यहाँ पे वेरिएबल लेते हैं उसको इनिशियलाइजेशन करना जरूरी है. जैसे कि यहाँ पे हम लोगों ने इनिशियलाइजेशन i = 1 से किया.
अगर i इज इक्वल टू 0 लिखा होता तो हमारे को क्या आउटपुट आता, 0 1 2 3 4 5। ठीक है, अभी हम लोग पढ़ रहे हैं ब्रेक स्टेटमेंट। ब्रेक क्या होता है? विद द ब्रेक स्टेटमेंट वी कैन स्टॉप द लूप इवन इफ द व्हाइल लूप कंडीशन इज ट्रू। मतलब क्या हो गया कि यहाँ पे जैसे कि i इज लेस देन 6 है, बट मैंने अगर बीच में ब्रेक दे दिया, सपोज i इज इक्वल टू 3 ब्रेक, तो जैसे ही i 3 पे पहुंचेगा तो लूप से बाहर हो जाएगा, लूप टर्मिनेट हो जाएगा। तो बीच में अगर लूप को टर्मिनेट करना होता है तो हम लोग ब्रेक स्टेटमेंट ब्रेक डाल देते हैं। जैसे कि यहाँ पे डाला हुआ, ये देखो, i इज इक्वल टू 1 व्हाइल i इज लेस देन 6 प्रिंट i इफ i इज इक्वल टू 3 ब्रेक i प्लस इज इक्वल टू 1। मतलब क्या हुआ कि आप i को असाइन कर रहे हो 1, वो चेक कर रहा है लेस देन 6 है, प्रिंट कर रहा है i की वैल्यू, बट फिर वो ये भी चेक कर रहा है कि i इज इक्वल टू 3 है क्या, तो यहाँ पे 1 था तो 3 नहीं है तो इंक्रीमेंट करो आप उसको। वो कैसे समझेगा, तो यहाँ पे देखो आपको स्पेस दिख रहा है वो, तो वो यहाँ ये कंडीशन फॉल्स हो गई, तो बाय डिफॉल्ट इस कंडीशन से वो सीधा इस कंडीशन पे आ जाएगा। ठीक है, तो i इज इक्वल टू 2 हो गया, 2 इज लेस देन 6, सो प्रिंट i मींस 2। बाद में फिर चेक कर रहा है इफ 2 इज इक्वल टू 3 नहीं, तो वापस से वो यहाँ से सीधा यहाँ पे आ रहा है। फिर i इज इक्वल टू 3, 3 इज लेस देन 6, यस प्रिंट i, तो 3 प्रिंट हो जाएगा। तो क्या क्या प्रिंट हो गया, 1 2 3, अभी यहाँ पे आ रहा है इफ i इज इक्वल टू 3, तो ट्रू हो गया, तो फिर अंदर जाएगा वो ब्रेक। ब्रेक मतलब फिर वो बाहर आ जाएगा, मतलब आगे का नहीं करेगा, यहीं से ब्रेक कर देगा, वो बाहर आ जाएगा वो। तो हमें आउटपुट पे क्या मिलेगा, इसका 1 2 3 इतना ही मिलेगा हमें आउटपुट पे। ठीक है, करके देखते हैं। आई इज इक्वल टू 1 फाइल while i is less than 6 print i, बाद में क्या था, if क्यों ऐसा हुआ, इफ i इज इक्वल टू 3 मैंने डाला, ओके वाइल के अंदर है वो, वाइल के अंदर है मतलब वहां पे इंटेंडेशन आएगा। पर फिर मुझे 2 इंटेंडेशन देने पड़ेंगे, अच्छा इसके नीचे ही है। ठीक है, वाइल i इज लेस देन 6 प्रिंट आई, प्रिंट आई इफ आई इज इक्वल टू 3, इफ आई इज इक्वल टू 3। बाद में यहां पे वापस से टैब देना पड़ेगा क्योंकि ये इसके अंदर है। ब्रेक, बाद में ब्रेक के बाद अगर वो ब्रेक में नहीं जा रहा है तो i प्लस इज इक्वल टू 1, आउटपुट क्या आया, 1 2 3, ऐसा मैंने आपको बताया था। 3 के बाद वो ब्रेक मतलब लूप ब्रेक हो जाएगा। दैट इज द यूज ऑफ ब्रेक। विद द कंटिन्यू स्टेटमेंट वी कैन स्टॉप द करंट इटरेशन एंड कंटिन्यू विद द नेक्स्ट। मतलब क्या होता है, ब्रेक और कंटिन्यू में डिफरेंस किया है, मतलब मैंने ब्रेक को कंटिन्यू से रिप्लेस किया, तो अगर मैंने कंटिन्यू के बाद यहाँ पे कुछ लिखा हुआ है तो बाय डिफॉल्ट वो क्या करेगा, वो उस चीज को कंटिन्यू करेगा मतलब। ठीक है, और अगर नहीं कुछ नहीं लिखा हुआ है तो ये लूप जो है वो बाय डिफॉल्ट वो चलती रहेगी। तो कंटिन्यू स्टेटमेंट लिखने के बाद हमें वो कोई चीज को, अगर इसके अंदर i इज इक्वल टू 3 हुआ तो कंटिन्यू, मतलब कंटिन्यू क्या, तो वो कंटिन्यू इसके नीचे भी लिख सकते हैं, कंटिन्यू के नीचे या कहीं बाहर भी हम लोग लिख सकते हैं उसको। ठीक है, तो वो वहां पे जा वो कंटिन्यू करेगा, मतलब उस चीज को कंटिन्यू करेगा वो, और फिर वो कंटिन्यू करने के बाद फिर बाद में ये लूप वापस से चालू रहेगा। मतलब 3 के बाद फिर वहां पे कुछ और आ जाएगा, मतलब a प्लस b स्क्वायर करके अगर हमें कुछ एग्जीक्यूट करना है या i स्क्वायर कुछ करना है
तो वहां पे y स्क्वायर एग्जीक्यूट हो जाएगा, फिर 4, 5, 6 प्रिंट हो जाएगा, फिर तो दोनों चीज कंटिन्यू रहेगी। तो उतना ही चेंज आता है, मैं कंटिन्यू करके दिखाता हूँ आपको, कोई इधर कोई फर्क नहीं दिखेगा क्योंकि हम उसके अंदर करके नहीं दिखा रहे अभी। तो जैसे कि वाइल प्रिंट आई इफ i प्लस इज इक्वल टू 1, ब्रेक डाल दिया मैंने, शिफ्ट कंटिन्यू डालना था मेरे को, ठीक है वापस से करते हैं। वाइल कंटिन्यू आई प्लस इज इक्वल टू 1, ओके तो 3 तक रहेगा सर। शायद आपने आई के वैल्यू डिक्लेयर नहीं की फिर से, क्योंकि वो फर्स्ट वाले लूप के ही ले रहा था, फर्स्ट वाले लूप की, ओके दैट कैन बी द वन थिंग, 3 ले रहा था शायद से वो, ऐसा ना? यस सर। ओके देखेंगे वापस से, नॉट एन इश्यू, कंटिन्यू स्टेटमेंट, आई इज इक्वल टू 1 व्हाइल आई इज लेस देन 6 है। ओके यहाँ थोड़ा चेंज किया उन्होंने, आई प्लस इज इक्वल टू 1 इफ आई इज इक्वल टू 3 कंटिन्यू प्रिंट आई, हाँ यहाँ पे क्या कर रहा है वो, आई 1 लिया पहले वैल्यू, 1 इज लेस देन 6 तो लूप में जाएगा, ट्रू है तो ट्रू है, 1 इज लेस देन 6 इंक्रीमेंट हो जाएगा, अभी आई की वैल्यू 2 हो गई यहाँ पे, फिर इफ आई इज इक्वल टू 3 कंटिन्यू, आई इज इक्वल टू 3 नहीं है 2 है, क्या करना है प्रिंट करो वैल्यू 2, तो 2 प्रिंट हो गई, फिर क्या है, फिर 2 इधर गया, 2 इज लेस देन 6, यस 2 is less than 6, so increment करो 3 हो गया, if i is equal to 3, तो 3 is equal to 3 continue, पर क्या करना है मालूम नहीं, पर print मत करो i को, ठीक है continue करो, ठीक है अभी क्या है, फिर वापस से 3 is less than 6, yes true, continue को हम लोगों ने आगे कुछ दिया नहीं है, उसके अंदर कुछ नहीं लिखा है, print इधर बाहर आ जाता है, फिर 3 को इंक्रीमेंट किया आई को, तो 4 इज इक्वल टू 3 नहीं, तो फिर क्या प्रिंट कर दो आई को, तो प्रिंट कर दिया तो 4 आ गया, फिर यहाँ पे क्या 4 इज लेस देन 6, तो यहाँ पे I is less than 6, so I plus is equal to 1. I plus is equal to 1, so I is 4. 3 प्लस 1 तो 4 हो गया, प्रिंट 4, 4 हो गया, फिर यहाँ पे गया तो अभी आई 5 हो जाएगा, प्रिंट 5, फिर आई इधर गया तो 6,
सॉरी फाइव यहाँ पे गया तो फाइव इज लेस देन सिक्स, ट्रू, सो आई प्लस वन तो सिक्स हो गया, तो प्रिंट आई, तो सिक्स भी प्रिंट हो गया, ठीक है। फोर देखो, जब आई फोर हुआ था यहाँ पे फोर लेस देन सिक्स था, यहाँ फाइव हो गया तो प्रिंट फाइव, फिर ये फाइव जब इधर गया तो फाइव लेस देन सिक्स है तो यहाँ पे आई प्लस इज इक्वल टू वन तो सिक्स हो गया आई, प्रिंट आई तो सिक्स हो गया, तो टू फोर फाइव सिक्स, तो इसमें से आ रहा है, खाली थ्री नहीं आ रहा क्योंकि उसको बोला थ्री पे कंटिन्यू, मतलब कंटिन्यू लेकिन क्या, तो इसलिए नहीं आ रही वहाँ पे, वरना यहाँ पे कुछ लिखा होता हम लोगों ने तो वो आता था, ठीक है। फिलहाल आगे बहुत आएगा कंटिन्यू, वहाँ पे हम लोग देखने वाले, अभी ये हम लोग क्लास एंड ऑब्जेक्ट देखेंगे, उधर हम लोग कंटिन्यू के बारे में भी और आगे प्रोग्राम में भी देखने वाले हैं। फिलहाल हम लोग नेक्स्ट देखते हैं पाइथन फॉर लूप्स, फॉर लूप्स, सॉरी फॉर लूप के लिए क्या है। A for loop is used for iterating over a sequence that is either a list, tuple, dictionary, a set or a string. This is less like the for keyword in other programming languages and work more like an iterator method as found in the other object-oriented programming languages. With the for loop, we can execute a set of statements once for each item in a list, tuple, set, etc. दिखाता हूँ मैं, एक मैंने ये क्या लिया है मुझे बताएगा, लिस्ट, साइज क्या लिया ये सर, लिस्ट है, रूट इज इक्वल टू, पूजा क्या लिया है, लिस्ट सर, क्यों कैसे मालूम पड़ा पूजा लिस्ट है वो, स्क्वायर ब्रैकेट, और x in roots, print x, apple banana cherry, apple banana cherry, ठीक है। तो यहाँ पे for loop को यूज किया हम लोगों ने, एक एक एलिमेंट को उसने यहाँ पे दिया है, ठीक है, शो कर रहा है वो, लूपिंग थ्रू अ स्ट्रिंग। अभी देखो दूसरा इस पर चेंज करके दिखाता हूं मैं, अगर मैंने ऐसा लिखा फॉर एक्स इन बनाना प्रिंट एक्स, एक एक उसके ये जो स्ट्रिंग है उसका ये कैरेक्टर है उसका एक एक स्ट्रिंग का एक एक कैरेक्टर को वो शो कर रहा है, तो इसको इटरेबल बोलते हैं हम लोग, मतलब वो इन सभी का एक एक जो है वो वन बाय वन शो कर रहा है वो, सो बनाना बी ए एन ए एन ए बनाना, सो दैट इज इटरेबल, सो फॉर इज लूप इज यूज फॉर इटरेबल। अगर मैंगो में एम ए एन जी है तो वो मैंगो बना हुआ है, वो एक एक एलिमेंट से बना है, एक एक कैरेक्टर से बना है, एम ए एन जी ओ, तो वो उसको इटरेट करता है, मतलब एक एक को अलग करके शो कर सकता है वो, और लूप का एक सबसे बड़ा यूज है वो यही है कि एलिमेंट वाइज वो रिप्रेजेंट कर सकते हैं हम लोग किसी भी स्ट्रिंग को, किसी भी कैरेक्टर ऑफ स्ट्रिंग को, ठीक है। ब्रेक स्टेटमेंट, अगेन यहाँ पे देखो ब्रेक स्टेटमेंट का क्या यूज किया उन्होंने, सो लिस्ट डिक्लेयर किया, एक्स इन फॉर एक्स इन फ्रूट्स, प्रिंट एक्स, ओके प्रिंट हो जाएगा, क्या क्या प्रिंट होगा, पहले एप्पल प्रिंट होगा, फिर क्या होगा एप्पल के बाद, इफ एक्स इज इक्वल टू बनाना नहीं है, एप्पल प्रिंट हो जाएगा, मतलब एप्पल हो गया, ठीक है। उसके बाद क्या करेगा, फिर एक्स इन फ्रूट्स, तो बनाना, बनाना प्रिंट करेगा, बनाना इज इक्वल टू बनाना ब्रेक, तो बनाने के बाद चेरी नहीं आएगा, फिर यहीं पे ब्रेक हो जाएगा, ठीक है। तो हमारे पास खाली इसमें दो ही चीज दिखाई देंगे, एप्पल एंड बनाना,
ओके या इफ के बाद ये भी आता है तो रूट ऑलरेडी डिफाइन किया एप्पल बनाना चेरी फॉर एक्स इन दिस एप्पल एंड बनाना दो ही आया इसके अंदर चेरी नहीं आया ठीक है तो उससे पहले ब्रेक हो गए एग्जिट द लूप व्हेन एक्स इज बनाना बट दिस टाइम ब्रेक कम्स बिफोर प्रिंट अभी हम लोगों ने क्या किया हुआ यहाँ पे जो डाला था यहाँ पे पहले प्रिंट डाला हुआ है और बाद में यहाँ पे ब्रेक दिया हुआ है अभी हम लोग क्या करते हैं ये वाली चीज पहले लिख देंगे और बाद में प्रिंट देंगे देखते क्या होता है For x in fruits, क्या बोला है? If x is equal to banana, break, print x. खाली एप्पल आया चेक करेंगे क्या है इसके अंदर सो x in fruits मतलब यहाँ पे जब x जो है फ्रूट्स के अंदर इफ x इज इक्वल टू बनाना ब्रेक तो पहला क्या है प्रिंट x तो यहाँ पे इफ x इज इक्वल टू बनाना तो x तो बनाना नहीं है क्या एप्पल है तो एप्पल है तो प्रिंट करो x को ठीक है वो अंदर नहीं जाएगा वो यहीं पे वो ये हो जाता है कि ट्रू नहीं है इफ एप्पल इज नॉट इक्वल टू बनाना तो प्रिंट x print x means print apple बाद में x in fruits तो apple का banana if banana is equal to banana break ये loop से बाहर हो गया वो तो खाली apple ही print होगा और बाकी दो element print नहीं होंगे पहले केस में क्या था कि पहले केस में हम लोग print पहले कराते थे इसलिए वो banana print होने के बाद वो compare करता था यहाँ पे if banana is equal to banana इसलिए break में आता था यहाँ पे पहले वो check कर लेगा banana is equal to banana break कर देता है इसीलिए प्रिंट एक्स में बनाना नहीं आता है वो जैसे बनाना इक्वल हो गया बाहर हो गया वो ठीक है कंटिन्यू स्टेटमेंट वैसे ही कंटिन्यू स्टेटमेंट भी है ठीक है नाउ नेक्स्ट व्हिच वी आर गोइंग टू स्टार्ट इज नेक्स्ट दिस इज वेरी वेरी इंटरेस्टिंग और आगे बहुत यूज आने वाला है आपको ठीक है तो ये ध्यान से सुनना कुछ भी नहीं है इसके अंदर मैं समझ अभी बता रहा हूँ आपको यहीं पे समझ में आ जाएगी आपको चीजें क्या है ठीक है सो जस्ट लिसन टू नेक्स्ट फाइव मिनट्स 5 to 7 minutes so that आपको आगे समझ में आ जाएगा रेंज फंक्शन टू लूप थ्रू अ सेट ऑफ कोड अ स्पेसिफाइड नंबर ऑफ टाइम्स वी यूज द रेंज फंक्शन मतलब द रेंज फंक्शन रिटर्न्स अ सीक्वेंस ऑफ नंबर्स स्टार्टिंग फ्रॉम 0 बाय डिफॉल्ट एंड इंक्रीमेंट बाय 1 बाय डिफॉल्ट एंड एंड्स एट अ स्पेसिफाइड नंबर रेंज फंक्शन को हम लोग यूज कैसे करते हैं देखो इधर ध्यान से देखना कौन सा फंक्शन देख रहे हैं हम लोग अभी एनीबॉडी रेंज फंक्शन ठीक है अभी मैं ऐसा लिखता हूं फॉर एक्स इन रेंज 6 प्रिंट एक्स क्या आया 0 1 2 3 4 5 मतलब अगर आप इस वे से लिखते हो तो बाय डिफॉल्ट वो 0 से स्टार्ट करता है और 6 तक नहीं लेगा 6 मतलब उससे एक कम तक लेता है मतलब 5 तक लेता है ठीक है और x इन रेंज 6 प्रिंट x तो आप प्रिंट करो वैल्यू की x की तो रेंज 6 मतलब 0 1 2 3 4 5 ये सारी वैल्यूज को हमें प्रिंट करनी है इसलिए मैंने प्रिंट एक्स बोल दिया तो वो 0 से लेके 5 तक प्रिंट कर दिया आप यहाँ पे जो भी लिखते हो उसका एक कम प्रिंट होता है हमेशा ठीक है नोट दैट रेंज 6 इज नॉट द वैल्यूज ऑफ 0 टू 6 बट द वैल्यूज ऑफ 0 टू 5 अभी आप बोलोगे कि सर मुझे रेंज यूज करना है बट आई डोंट वॉन्ट टू स्टार्ट विथ 0 आई वॉन्ट टू स्टार्ट विथ 1 इज इट पॉसिबल यस हाउ
then in that case you have to define in this way: for x in range 1, 6, for use kiya hai to colon aayega, 1, 2, 3, 4, 5, theek hai, 1, 2, 3, 4, 5. तो बाय डिफॉल्ट 6 तो नहीं आता है, वो 5 ही तक आता है, बट आप 1 से स्टार्ट कर सकते हो. आप बोलोगे सर मुझे 2 से स्टार्ट करना है, और x इन रेंज उसमें फिर क्या करना पड़ेगा, 2, 6, प्रिंट x 2, 3, 4, 5, यस. तो बाय डिफॉल्ट वो क्या करता है, जहां से आपने ये डाला है वहां से स्टार्ट करेगा, और जो लास्ट नंबर है उससे एक कम तक प्रिंट करेगा विद इंक्रीमेंट ऑफ 1, विद इंक्रीमेंट ऑफ 1, जैसे कि 2, 3, 4, 5. आप बोलोगे नहीं सर मुझे इंक्रीमेंट ऑफ 2 चाहिए, मतलब क्या 2 के बाद 4 ऐसे करके चाहिए, 4 के बाद, मतलब दो कंसेक्यूटिव नंबर के बीच में डिफरेंस 1 नहीं चाहिए, मुझे 2 चाहिए. तो क्या करना पड़ेगा उसके लिए, सिंपल है, फॉर एक्स इन रेंज 2, 30, 3. अगर मैंने खाली ये डाला होता अभी तो क्या आया होता आउटपुट, एनीबॉडी, खाली इतना डाला होता तो आउटपुट क्या आया होता बोलो, 2, 2, 29, 2 से लेके 29 नंबर बोलते जाओ, 2 के बाद क्या आता, 2 के बाद 3, 4, 5, 6, लाइकवाइज, है ना, अप टू 29. तो आप देख सकते हो 2, 3, 4, 5, 6, 7 अप टू 29. नाउ फॉर एक्स इन रेंज 2 to 30, बट मुझे डिफरेंस 3 का चाहिए, ठीक है, ओके सॉरी, ठीक है. क्या आ गया, 2, 5, 8, 11, 14, 17, 20, 23, 26, 29. तो इस वजह से आपको जहां तक प्रिंट करना है आप वो लास्ट नंबर ऐसे में डाल सकते हो, जैसे कि मैंने यहाँ पे डाला है. अगर आप उसमें रेंज का दो कंसेक्यूटिव नंबर के बीच का अगर आप स्पेसिफाई नहीं करते हो तो वो 1 का डिफरेंस लेगा, अगर आप स्पेसिफाई करते हो तो उसके हिसाब से, अगर 3 दिया है तो दो कंसेक्यूटिव नंबर का डिफरेंस 3 के हिसाब से वो प्रिंट करेगा, वो 5 डाला तो 5 के हिसाब से प्रिंट करेगा वो. ये समझ में आया क्या आपको रेंज के बारे में, हैव यू अंडरस्टूड दिस? यस सर. अभी एक ये छोटी सी चीज है, उसके बाद मैं आपको पूछता हूँ, आप मुझे बताओ, फिर ये रन कर लेते हैं उसके बाद बताओ. अभी जैसे कि मैंने ये एग्जीक्यूट किया, ठीक है, क्या आ गया, तो फॉर एक्स इन रेंज 6 तो क्या होगा, 0 से लेके 5 तक प्रिंट हो जाएगा, प्रिंट एक्स, एल्स जैसे वो प्रिंट हो गया उसके बाद प्रिंट फाइनली फिनिश्ड. तो यहाँ पे आप वैसा मैसेज डाल सकते हो, फाइनली फिनिश्ड, ठीक है. तो इस वजह से भी आप एग्जीक्यूट कर सकते हो, जब तक वो 0 to 5 प्रिंट कर रहा है उसके बाद एक मैसेज डाल देगा वो फाइनली फिनिश्ड, एल्स करके कर सकते हो आप. नेस्टेड लूप, नेस्टेड लूप मतलब क्या होता है, लूप के अंदर लूप, तो पॉसिबल है क्या, हाँ, क्या करेंगे, एक लिस्ट क्रिएट की एडजेसेंट एडीजे, दूसरा किया फ्रूट्स, तो क्या हो गया, फॉर एक्स इन एडीजे फॉर वाई इन फ्रूट्स प्रिंट एक्स वाई, क्या हो गया. ये करने से पहले मुझे एक चीज बताओ, जो अभी हम लोगों ने ये प्रोग्राम देखा यहाँ पे, आप ये ले लो रेंज वाला, ठीक है, मैं जिसको पूछूंगा वो बताएगा. निशा, आर यू कंफर्टेबल टू गिव द आंसर?
यस सर मुझे जीरो से लेके टेन तक के बीच में इवन नंबर प्रिंट करना है तो यहाँ पे क्या देंगे रेंज फंक्शन को यूज करके करना है मैं आपके लिए फॉर एक्स इन रेंज बताओ मुझे जीरो से जीरो कॉमा जीरो कॉमा टेन टेन कॉमा टू अस्सी अनि कॉलन हाँ प्रिंट एक्स गुड मुझे अभी मैं जिसको पूछूंगा वो बताएगा और ऐसा नहीं कि आंसर आना ही चाहिए नहीं आए तो भी चलेगा अक्षय अक्षय कैन यू गिव द आंसर अक्षय अक्षय इज हैविंग सुनील कैन यू गिव द आंसर यस सर ओके मुझे वन से लेके ट्वेंटी के बीच में ऑड नंबर्स प्रिंट करने हैं तो क्या लिखेंगे बोलो सर वन कॉमा ट्वेंटी कॉमा थ्री थ्री एनीबॉडी एल्स वन कॉमा ट्वेंटी कॉमा सर टू टू सर सॉरी टू आएगा क्योंकि वन से बोल रहा हूँ ना मैं तो वन के बाद फिर वो थ्री प्रिंट करेगा क्योंकि टू का डिफरेंस रहेगा तो फाइव कॉमा सेवन कॉमा नाइन कॉमा इलेवन कॉमा थर्टीन कॉमा फिफ्टीन सॉरी कॉमा बोल रहा हूँ मैं फिफ्टीन सेवनटीन नाइनटीन ये सारे ऑड नंबर है बिटवीन वन एंड ट्वेंटी ठीक है सो आई गेस अभी रेंज आपको फंक्शन समझ में आ गया है एक नेस्टेड लूप का हम लोग देख रहे थे वो देख लेते हैं लास्ट फाइव मिनट्स बचे हैं सेशन को बस तो एक मैं लिस्ट लिया एडजेसेंट करके एडीजे एक लिया मैंने फॉर करके इस वजह से आएगा क्या करेगा रेड के साथ रेड एप्पल रेड बनाना रेड चेरी बिग एप्पल बिग बनाना बिग चेरी टेस्टी एप्पल टेस्टी बनाना टेस्टी चेरी कैसे हुआ नेस्टेड लूप मतलब एक लूप में मैंने फॉर एक्स इन एडजेसेंट किया फॉर एक्स वाई इन फ्रूट्स किया प्रिंट एक्स वाई एक्स वाई करने पे इसके साथ ये तीनों फिर इसके साथ ये तीनों और इसके साथ ये तीनों इस वजह से आ जाता है फिर ठीक है नेक्स्ट टाइम हम लोगों ने ये प्रोग्राम करने हैं ठीक है कुछ भी नहीं है इजी है फटफट कर लेंगे हम लोग दस मिनट का प्रोग्राम भी नहीं है हार्डली पांच मिनट लगेंगे पांच से सात मिनट लगेंगे एक आध बीच का प्रोग्राम है थोड़ा सा इतना पड़ेगा तो मैं इसमें से कितने एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ
पांच मैं करूंगा, चार आपको बोलूंगा करने के लिए। तो आप लोगों ने नेक्स्ट सेशन में सैटरडे को हम लोग ये करेंगे प्रोग्राम, ठीक है। उसके बाद ये करने के बाद नेक्स्ट टास्क शीट को जाएंगे हम लोग। अभी तक हमारे 11 टास्क शीट हो चुके हैं, ठीक है, और उसके बाद फिर बाकी के टास्क शीट भी साइड बाय साइड करते जाएंगे। सो नेक्स्ट टाइम यू प्लीज कम विथ योर सिस्टम। आई विल सर्कुलेट, अभी मैं अटेंडेंस सर्कुलेट कर देता हूँ एंड देन वी विल वाइंड अप विद द सेशन। आज के सेशन में कुछ डाउट आ रहा है? एक सेकेंड, अटेंडेंस का लिंक भेजा, आप लोग मार्क कर लो अटेंडेंस।